आप दांत पीसते हो रात में और आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलता। ये एक कॉमन प्रॉब्लम है जो बच्चों में, हमारे एडल्ट्स में होते हैं। सुबह उठते ही आपके जबड़ों में अगर दर्द हो रहा है तो ये इसके सिग्निफिकेंस हो सकते हैं। हमारे डेंटल साइंस के लैंग्वेज में इसे ब्रूरिज्म कहते हैं, जिसे रात में दांत पीसना कहते हैं हम नॉर्मल लैंग्वेज में। आपकी ये छोटी सी हैबिट बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करती है। आपके दांतों को धीरे धीरे ये घिसना स्टार्ट कर देता है। इसका जो मेन रीज़न है, स्ट्रेस लेना, टेंशन लेना और आपकी गलत बाइटिंग, खाने के तरीकों से।